बोल मत, ठीक है ना। मैं पूछ रही हूँ कशु। टफी टफी देखो देखो, टफी देखो, दीदी से बात करो। टफी टफी ला। टफी पीछे तक, पीछे टफी ला। देख कितनी प्यारी आईज आ रही है इसकी, बिल्कुल ब्लू ब्लू एकदम। आईज भी ब्लू, ये भी ब्लू। ये मेरा हाथ है, खा मत मेरा हाथ है, खा मत मेरा हाथ। मुझे यहाँ पे डर लग रहा है। पेडला। टफी टफी सो के दिखाओ, सोते के। छोटा महाराज। टफी ये तभी वो पीटर छोटा महाराज है मेरा। देखिए सो गया बिस्तर पे जाके। टफी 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 पप्पी। वैसा तब तो फाइट कुत्ते ज्यादा छोटे रहे ना भाई, सभी तरफ चला जब बड़ा जाओ तो गंदा है का करे वो। टफी देख पीछे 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 पीछे। वीडियो बनिए, वीडियो बनिए, चुप। वीडियो बनवाओ, प्यार से बच्चा। टफी तो मेरे भाई की वीडियो देखने लगा। ये देखो कौन है लड़का, ये पढ़ता नहीं है, ये कॉपी। के बाल झड़ रहे हैं, आज का मत कर। टफी देखो, ये मुझे हाथ मिला रहा है, ये मेरे हाथों के साथ खेल रहा है। देखो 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 देखो, ये मेरे हाथों के साथ खेल रहा है। इसको मेरे हाथों का बैंड खाना है, ये मेरे हाथों के बैंड पे जा चुका है। ये हाथों के बैंड पे देखो, ये हाथ में मिलाता है। देखो देखो, ये लड़का हाथ में मिलाता है। देखो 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 देखो, ये इसकी प्यारी सी पूछ। हर वक्त मुड़ी पूछ मत पकड़, मैंने पूछ ही पकड़ी है ना, मुंह तो खाओ। चुप। पूछ ना पकड़ी है तो चिल्ला रहा हो अपने। चलो हाथ मिलाते, चलो शाबाश। और मेरी टॉफी नहीं, पीछे हटो। बाबू मेरा हाथ है, मेरा हाथ। बाबू ना, बाजू खा रहा है मेरी, दूर देख। इसका तो खाने में तेरा मानो कि बस जो बोल जाए वही खा लेता है ये। ले, ये देख, इसके साथ खेल। हाँ ये मेरा। ये सोच रहा हूँ मार तो बहुत तेरा, मार पीछे से कैसे आ रही है। बेबी स्पार्क का पेन भी लाएंगे चमिया, तेरा बाद में कौन सी पेन से काम करो रे? चमिया कौन सी पेन से देखा तेरे बाद में? ट्राइटोमीटर। क्या ऐसा मुझको राइटोमीटर की बताए, राइटोमीटर राइट हुआ। मैंने बटरफ्लो यूज की मैंने। बताइए कैसे बटरफ्लो से काम करता है। ये है बड़ा बदतमीज नालायक सा पप्पी। देखो देखो